गाड़ी है टाटा नेक्सॉन। इसमें इशू क्या आ रहा है कि और ये मॉडल जो है आपको यहाँ दिख सकता है 2020, ठीक है 2020 मॉडल है, आप यहाँ पे देख लीजिए। और एक्चुअली में इसमें क्या हुआ कि ब्लोअर चला के इसका काम किया जा रहा था, तो उसकी वजह से इसका बैटरी जो है पूरी तरीके से ऑन होगा। 2020 मॉडल है। तो अभी हम सेल्फ मारेंगे, इसको दिखाएंगे कि आपको गाड़ी स्टार्ट नहीं ले रहा है। तो इसका जो पुश बटन है गाड़ी है, तो यहाँ से हम न्यूट्रल चेक कर लेते हैं पहले, और यहाँ से इग्निशन ऑन करके और इसके क्लच पे पैर रख के सेल्फ मारने की कोशिश करते हैं। देखिए इसका इंजन नच भी नहीं रहा। तो इसको हम स्टार्ट करेंगे अपने जंप स्टार्ट से, ठीक है। तो सबसे पहले इसको यहाँ से हम स्विच अप कर लेते हैं और जाते हैं आगे की तरफ। एक मिनट ये दीजिए, कैमरा पकड़िएगा। तो ये हमारा एमकेट का JS12 जंप स्टार्टर है, ठीक है। तो इससे हम इस गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले इसका कनेक्शन करते हैं। यहाँ पे आपको ये कनेक्ट करना है, और इसका जो डिज़ाइन है इस तरीके से बनाया गया है कि पॉजिटिव नेगेटिव उल्टा सुल्टा नहीं लगेगा। यहाँ पे फोकस करके दिखाइए, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको इस तरीके से हम लगाएंगे। लगाने की जैसे ही बाद ये आपको लाइट ब्लिंक करेगा ब्लू और रेड का, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, ये आपका नेगेटिव टर्नल है ब्लैक वाला, तो नेगेटिव टर्नल लगा देते हैं आपको यहाँ पे। और ये वाला रेड वाला जो है पॉजिटिव टर्नल है, तो पॉजिटिव में यहाँ से ये हम पॉजिटिव में लगा देते हैं। और जैसे ही ये लगा देते हैं उसके बाद यहाँ पे ये लाइट स्थिर हो जाता है ब्लिंक करना। और यहाँ पे ये जो है उसके बाद फिर आपको एक बटन दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो बटन है आपको ये प्रेस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये इसके ऊपर ये ब्लू कलर की लाइटें जलेगी। अब ये ट्रिप करेगा। अब गाड़ी को सेल्फ मारेंगे हम। तो गाड़ी को सेल्फ मारिए। तो देख सकते हैं आप, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। और एक बार एक्सीलेटर दीजिए। जैसे ही स्टार्ट हो गया गाड़ी, ये आप कपड़ा निकाल लेना। देखिए तो गाड़ी स्टार्ट हो गई। तो इस तरीके से मैंने ये जो एमकेट का JS12 जंप स्टार्ट है उसके इस्तेमाल करके मैंने ये गाड़ी टाटा नेक्सॉन 2020 मॉडल को स्टार्ट किया। सो थैंक यू फॉर वाचिंग, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।